हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे पंखे का कनेक्शन कैसे होता है, इसकी लीडें मल्टीमीटर से कैसे चेक की जाती हैं और इसमें कैपेसिटर कैसे लगाते हैं। मैं हूं अंकुश और आप देख रहे हैं अंकुश ऑटोमेशन। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, पंखे का कनेक्शन दो प्रकार का होता है। किसी में 4 लीड होती है और किसी किसी में 3 ही लीड होती है। जो 3 लीड के पंखे होते हैं उसमें एक कॉमन और एक रन और एक स्टार्टिंग का लीड होता है। ये 3 लीड होती है। और जो 4 लीड वाला पंखा है जो हमारे सामने है, इसमें 2 स्टार्टिंग के लीड है और 2 रनिंग की लीड है। इसको चेक करने का दोनों का सेम ही तरीका है अपना। जो स्टार्टिंग वाली 2 कॉइल है, स्टार्टिंग के जो दो दो लीडें हैं, इसकी वैल्यू बहुत ही कम बोलेगी। इसको हम दो तरह से चेक कर सकते हैं। एक तो सीरीज में चेक कर सकते हैं बल्ब के साथ, और एक मल्टीमीटर के साथ हम चेक कर सकते हैं। मल्टीमीटर के साथ हम इस तरह से चेक करेंगे, जो स्टार्टिंग की जो 2 लीडें हैं इसकी वैल्यू बहुत कम बोलेंगी और जो रनिंग की है ये ज़्यादा वैल्यू बोलेंगी। इस तरह से हम पता लगा सकते हैं। और बल्ब से हम ऐसे ही चेक करेंगे, जो बल्ब डिम चलेगा 2 लीडों में वो हमारी स्टार्टिंग होगी, जो हाई चलेगा वो हमारी रनिंग की लीड होगी। इस तरह से हम सीरीज में चेक कर सकते हैं। तो आइए पहले हम मल्टीमीटर से चेक करते हैं। हम मल्टीमीटर को डाइट पे लगा लेंगे इस तरह से, और ये इसकी वैल्यू बोल रही है 220, 221, और ये है अपना 27। तो ये इसकी वैल्यू कम बोल रही है, ये हमारी स्टार्टिंग की लीड है। और इसकी वैल्यू ज़्यादा बोल रही है, ये हमारी रनिंग की कॉइल है। ठीक है, तो आइए हम इसका कनेक्शन करते हैं। कनेक्शन कुछ इस प्रकार से होगा। पहले हम इसमें कैपेसिटर लगाते हैं। कैपेसिटर का कनेक्शन जो है, एक लीड लगेगी रनिंग की और एक लीड लगेगी स्टार्टिंग की। ये हमने एक एक तार दोनों की लगा दी है और इन दोनों को हम आपस में जोड़ देंगे। अब जो कैपेसिटर का एक तार जो है हमारा, ये इसको हम ब्लॉक कर देंगे, इसमें टेप लगा देंगे। और जो ये 2 तारें हैं ये हमारा इनपुट हो जाएगा। इसको हम ब्लॉक कर देंगे, टेप लगा देंगे, और ये 2 तार हमारा इनपुट हो जाएगा। पंखे का कनेक्शन हो जाएगा, जिससे पंखा रनिंग होगी। ठीक है, तो आई होप कि आप लोगों को पता लग गया होगा पंखे का कनेक्शन कैसे होता है। तो फ्रेंड्स, आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर।